मेरा नाम अशोक कुमार है मेरा उम्र फिफ्टी थ्री है तो ये जो प्रॉब्लम मुझे जो हाथ में हुआ वो तो तीन चार महीने के पहले उनको ये ऐसे लग रहा था मूवमेंट थोड़ा थोड़ा टेपर होते जा रहा था तो उसके लिए हम डॉक्टर का पास गया था वो सबसे पहले पूछा था डायबिटीज़ है क्या था तो आ, मेरे को तो डायबिटीज है रोड वन रहता है उन्होंने बोला है तो डायबिटीज कम होता है तो अपने आप हो जाता है तो उसके बाद फिर मतलब ये सजेशन और एक डॉक्टर के पास गया तो भी यही सेम बताया फिर मेरा कोलिक मुझे एडवाइस किया था उनका वाइफ वो का एक, वो एक ट्रीटमेंट था वो कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम वाला ट्रीटमेंट है उसका ऑपरेशन तक जाना है इसे कुछ बोला था तो इधर आने के बाद उनको हंड्रेड परसेंट क्योर हो गया बोला तो मेरा को तो क्या है ना थर्टी डिग्री हमारा जो है हाथ का इश्यू था इससे ज़्यादा नहीं जा रहा था तो उसके बाद फिर इधर आया फिर ट्रीटमेंट लोग चेक करने के बाद चालू किया उसमें उस टाइम बोला था पंद्रह सिटिंग आपको आना पड़ेगा तो हम तो फिर रिलायंस से जामनगर आने में तीस किलोमीटर है तो हर हफ्ते हम दो बार हम लोग आया आके जो ट्रीटमेंट चालू किया अभी पूरा जो है टोटली कम्प्लीट हो गया अभी मेरा हाथ पूरा ऊपर तक आ, जैसे ये हाथ जैसा वो भी जाता है उनको पूरा हंड्रेड परसेंट हो गया मतलब तो तो ये ट्रीटमेंट थोड़ा स्लो ट्रीटमेंट है लेकिन वो अच्छा है और इधर डेडिकेटेड डॉक्टर्स से हमको अच्छा लगा हाँ वो घर जैसा है तो ट्रीटमेंट किया है आई एम वेरी सेटिस्फाइड माओ मारू नाम अशोक भाई मनुभा कालसरिया हूँ जमनगर रहू चु मैंने खम्बा प्रॉब्लम मैंने तो। अगिय साल मैं लीधेली माओ केयर में પણ બહુ સારું છે પંચાવન ટકા આસપાસ સારું બહુ સારું અતિવ્યવસ્થિત છે કોઈ પ્રોબ્લેમ નથી મારું નામ વિશાલ મહેતા છે મારી ઉંમર બત્રીસ વર્ષ છે હું જામનગરનો રહેવાસી છું મને હાથમાં બહુ પ્રોબ્લેમ હતો એમાં કોણીમાં કભામાં ને બધા અને મેં આખા જામનગર રાજકોટ બધા ડોક્ટરને બધા દસથી બાર ફાઇલ છે મારી પાસે અહીંયા હું માય કેરમાં આવ્યો પછી મને અત્યારે નાઇન્ટી નાઇન પરસેન્ટ પેર પડી ગયો છે અને એક એ દવા કે ઇન્જેક્શન છે નહીં એના વગર